नमस्कार दोस्तों, मैं इजी टेक्निकल यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आज हम सिंगल फेज समरसेबल स्टार्टर के बारे में आज के वीडियो लेकर आए हैं, जो कि इसके बारे में आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। यदि आपके घर में भी समरसेबल स्टार्टर है और मोटर जब चालू करते हैं, स्टार्टर ऑन करते हैं, तो स्टार्टर से काफ़ी मात्रा में आवाज़ आता है, जो कि स्टार्टर घर में चलता है और आवाज़ जो है बाहर गलियारा में सुनाई देता है। तो इसको आप कैसे ठीक करेंगे, कैसे रिपेयर करेंगे, इसमें एक भी पैसा नहीं लगेगा और आप इस वीडियो के माध्यम से इस स्टार्टर को अपने घर पर रिपेयर कर लेंगे। ये 100% हम गारंटी के साथ कहता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आप अपना स्टार्टर को अपने घर पर रिपेयर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्टर में सप्लाई देकर ऑन करते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं, स्टार्टर को मैंने ऑन कर दिया है और आवाज़ ले भी आप पहचान सकते हैं इसका जो आवाज़ है कहाँ तक जा सकता है। तो दोस्तों देख रहे हैं, इसी तरह से स्टार्टर से आवाज़ आ रहा है। आपका भी स्टार्टर में इसी तरह से आवाज़ आ रहा है, तो इसमें कुछ करना नहीं है, बहुत आसान तरीका है, हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। तो दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे इस चैनल पर पहली बार हैं और अभी मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसलिए कि हम अपने वीडियो इस चैनल पर एक से एक वीडियो अपलोड करने वाले हैं और इस वीडियो के माध्यम से आप कुछ तो सीखेंगे। तो यहाँ पर जो है आप कंडक्टर देख रहे हैं, कंडक्टर के ऊपर पत्ती होता है। इस पत्ती में कार्बन होने के भी वजह से स्टार्टर में आवाज़ आता है, लेकिन क्या है कि इन दोनों पत्ती में किसी प्रकार का कोई कार्बन नहीं है, बिल्कुल सही है। मैंने इसको खोलकर साफ़ कर चुका हूँ और उसके बाद में नीचे देखेंगे, जो कंडक्टर का खोलना होगा तो नीचे में 3 स्क्रू दिया हुआ है। तीनों स्क्रू को आपको पहले खोलना होगा। खोलने के बाद में आप इसको इस तरह से पलट लेना है। पलटने के बाद में नीचे में 4 स्क्रू दिया हुआ है, तीन चारों स्क्रू को खोलना होगा। खोलने के बाद में सबसे पहले आपको क्या करना है कि चलिए कंडक्टर को सीधा कर लेते हैं। चलिए इसको इस तरह से रख लेते हैं। देख रहे हैं इसमें एक ई कोर है, ई कोर में एक पत्ती दिया हुआ है, तो इसको हम रख लेंगे। उसके बाद में एक कॉइल है, ये जो है कंडक्टर कॉइल है। उसके बाद में ये जो है दोनों साइड में स्प्रिंग दिया हुआ है। तो हमको करना क्या होगा कि उसके बाद में फिर स्प्रिंग निकालेंगे तो नीचे में आप देखेंगे कि एक और कोर दिया है। तो इस पर जो आप देख रहे हैं कचरा वगैरह जो इस पर लगा हुआ है, इसको अच्छी तरह से सिरेस पत्ते से साफ़ कर लेंगे, या आपके पास से चाकू वगैरह या कोई भी चीज़ हो तो इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। उसके बाद में ये जो ई कोर है, ई कोर को भी इसी तरह से साफ़ कर लेना है, अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। चलिए इसको भी हम साफ़ कर लेते हैं। और उसके बाद में जो ये स्प्रिंग देख रहे हैं, इस स्प्रिंग को थोड़ा सा हम बढ़ाकर थोड़ा सा बड़ा साइज का कर लेंगे। हल्का हल्का बढ़ाना है, ज़्यादा नहीं बढ़ाना है। तो इस तरह से दोनों स्प्रिंग को हम बड़ा साइज कर लेंगे हल्का हल्का। और उसके बाद में क्या करना है कि यहाँ जो स्प्रिंग है, यहाँ अंदर में स्प्रिंग बैठाने वाला घाट रहता है दोनों साइड में। तो सबसे पहले घाट को बैठा लेंगे। उसके बाद में जो कंडक्टर कॉइल है, कंडक्टर कॉइल में भी घाट रहता है। देख रहे हैं दोनों साइड में निकला हुआ है। इन जो निकला हुआ है तो स्प्रिंग में लगाकर इस तरह से बैठाना है। तो चलिए यहाँ पर इस कॉइल को हम बैठा लेते हैं। बैठाने के बाद में ये जो पत्ती इसमें लगा हुआ है, पत्ती को आप थोड़ा सा टेढ़ी कर लेंगे और उसके बाद में ये जो ई कोर है, ई कोर को इस तरह से बैठा देंगे। तो मैंने बैठा दिया। उसके बाद में नीचे वाला जो प्लेट है, नीचे वाला प्लेट आप घाट पर रख कर, और इसमें जो 4 स्क्रू कसा हुआ था, तो चारों स्क्रू को अच्छी तरह से कस लेना है। तो चलिए यहाँ पर चारों स्क्रू को हम कस लिए। उसके बाद में इस तरह से हम रख कर जो
यह स्टार्टर का कंटेक्टर है, तो कंटेक्टर को रख लेते हैं। उसके बाद में इसमें हम सप्लाई देकर एक बार चेक कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ इसमें हम सप्लाई देते हैं। तो दोस्तों मैंने इसमें सप्लाई दे दिया और यहाँ से ऑन करने के बाद में देख रहे हैं स्टार्टर से किसी भी प्रकार का कोई आवाज़ नहीं दे रहा है। तो दोस्तों इस स्टार्टर को यदि आप दुकान पर कहीं ले जाते हैं तो कम से कम 150 रुपया बनाई ले लेगा, और अपने घर पर इस वीडियो के माध्यम से ठीक करते हैं तो एक भी पैसा नहीं लगेगा, आपका स्टार्टर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें। नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से फिर